التماس دعا برای ظهور والی عرض و سما بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حدت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعہ من ساعت لیل و نہار ولین و حافظن و قائدن و ناصرن و دلیلن و آئینہ حتیٰ تسکنہ ارزقہ توام و تمتعہ فیہا طویلا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب الحسین بحق الحسین عشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم حاضر جتنے کوشش کرو آمین دی تکلیف سارے فرماؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم رزقنا فی الدنیا زیارت الحسین وفی الاخرت شفاعت الحسین اللہم اکتبنا من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین اللہم اشرنا تحت لواء الحسین اللہم اشرنا فی زمرۃ الحسین اللہم ادخلنا الجنۃ من باب الحسین علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین جتنی ممکن ہے اتنی بلند صلوات بانی فرشی ازا اور فرشی ازا تے بانا لی تمام مزدار و پردیدار لیتنی دعا ماں توڑے ساریں دیاں اور توڑے ذمہ لگیاں لیتنی دعا ماں میری اور میرے ذمہ لگیاں تمام دعا ماں دی مستجابیت دی خاطر سارے رل کے صلوات تلاو بانی آنے مجلس دے مرحومین دی بخشش دی خاطر اپنے میرے مرحومین دی بخشش دی خاطر اس نگری دے جتنے سادات وغیر سادات مومنین و مومنات جہان فانی چھوڑ چکے انہ دے درجاتی بلندی دی خاطر انہ علی والیاں دی خاطر کہ جنہ دا پچھو پڑا نالا کوئی نہیں اور بالخصوص سید سجاد حسین بخاری اور سید عاشق حسین کاظمی صاحب انہ دے مدارر دی بلندی دی خاطر صلوات تیرا ہو صلی اللہ سر ایک منٹ صبر تے کرو جناب میں اگر ممبر چھوڑ گیا کیتے بغیر تے بعد چٹ تے آتے چاہی کی ہوتا جناب غزنفر عباس برادر انصر عباس اسد علی اور دیگر کابینہ دے لوگ جنہ اس کار خیر دے وچ حصہ جتنا جتنا رلائے شبیر دی پاک اما انہوں اجر کثیر عطا فرمائے سید عمران شاہ بخاری اور سید امیر علی شاہ صاحب مالک انہ دی بھی توفیقات اچ برکت عطا فرمائے منتقم آل محمد وارث خون حسین ضامن نسل مصطفیٰ ضمانت نسل محمد حقیقی آیت اللہ حقیقی حجت اللہ حقیقی لسان اللہ حقیقی مشیت اللہ حقیقی قدرت اللہ وارث بنا الہ الا وارث انما وارث شبیر وارث تطہیر پاک بی بی دا بے مثل اور بے مثال بچڑا سلطان زمانہ سلطان کائنات دی دل دامن دی خاطر جس دار دا جتنا دل تڑپ دے جتنا دل مچل دے اتنی بلند صلوات نہایت ورب الاحترام بادشاہ حسین دے ماتمی زدار سادات و غیر سادات ایراز تہر شاہد علی اکبر بادشاہ دے طیب و طیر بابی دی طیب و طیر نلین صاف کر کے حضرت تلو رزق اکٹھا کرنا لین دے لسٹر میں اپنا نام درج کر آوا ہے اس آؤٹ کے اعلان کرو چا بانیان دے طرف ہوں اپیلے سی نظر اللہ نیاز حسین جتنا کہیں مومن کن تھی سکتے مولا حسین دے پاک مشن اچھ لنگر اچھ حصہ اللہ مولا تو سلامت رکھے
मैं अपने टाइम तो काफ़ी लेट मेंबर की बारगाह खड़ा हो चलो इन्होंने बच्चों जितनी मेहनत की बीबी इन्होंने ज़्यादा खैर अदा करे मेरा सफ़र जनाब दी सामने कि मैं कितना करना है आगाज़ कर दें जनाब तो चलो थोड़ा कोई कसूर नहीं इस टाइम तुम सारे जुड़े हो कट्ठे हो तो मैं चलो मजलिस का हिस्सा एक मुकम्मल च पढ़ा दिन 34 सजदे अल्लाह अली दे शिया ते वाजिब करार दिते 34 सजदे जड़ा करे ए तय ओ अली दा शिया एक दिन 34 सजदे जड़ा करे ओ आख सकदा है मैं अली दा शिया मैं किसी वक्रे फिका का बंदा नहीं कि मैं मजलस के कनात ला के आखा बेदले बंदे मातमी नहीं तेदले नमाजी तू ही मातमी है तू ही नमाजी इन वजह तू होए उन वजह तू होए ये दोवें इबादत एक दूजे का हुसन है मातम भी नमाज भी जिस बंदे दे सीने ते शबीर दे इश्क दा मेराब है उस बंदे दी पेशानी सरदे तो खाली नहीं होनी चाहिए चूंकि कबूल तेरा करना भी तेन नहीं चाहिए जिंदा कबूल होंगे जो वो ना करे तय जेडे चार दीवारी के अंदर मौजूद हो सफे अजा वास्ते जेडे बाहर गली च मौजूद हो कबूल तेरे ही होंदा है और जिंदा कबूल होंदा है वो अपनी ड्यूटी ना करे मैं जो मजलिस वास्ते आया तो मेंबर ते आके बह के चला जावा तो फिर की मेरा आया हो गया नहीं तेरा मकसद ही अली दी इताअत है और अगर तू हैदर दी इतात ना करें तो फिर जग ते आवन दा तेरा मकसद हल ना होए इमरान पीर बंदा आता है ना कि फलाना काम करके तो फलाने दे मत्थे किवें लगने बुजुर्ग ने भाई बैठे ने मैं अपने हाणियां नू अपने सेंगियां नू पैगाम पिया देना अज चुकदा मुहर्रम दे हवाले नाल मजलिस आई ते जरूरी है जो मैं इहो पढ़ा बंदा आता है ना फलाना काम करके तो फलाने दे मत्थे किवें लगने अली भी आता है पता ही अली केड़ी निशानी दिती हैदर फरमाया मैदाने मैशरे च ओ मत्था मेरे मत्थे लग सकदा है जिस मत्थे ते सजदे दा निशान होया मेहरबानी थोड़ा जहा माइक मेरे लिए खुला चाहिए है ता भारी पन कम करना मेहरबानी ओ मत्था अली दे मत्थे लग सकदा है जिस मत्थे ते सजदे दा जेड़ा बंदा 40-42 टम्परेचर ते 33 सड़क ते 2 घंटे सफे माथम च खलो सकता है हुसैन इब्ने अली वास्ते मेरा ख्याल है वो बंदा पखे थले 5 मिनट सजदे वास्ते भी खलो सकता है कोई मुश्किल नहीं मैं नहीं बंदे फोड़ू मैं तुहानू हथी पवा के जावा मैं तुहानू आखा मैं नमाजी वखरे ते मातमी वखरे मातमी भी तू है नमाजी भी तू है सरदा कबूल तेरा होंदा है करना भी तेन चाहिए अल्लाह दे के वह नमाज बड़ी बा कमाल है जिदे विच मेरे प्यारियां दी विला होवे हरकत की जबान नू हरकत दी उहदी मेहरबानी चलो मैं रिवायत पूरी कर देसां थोड़े चो कोई बंदा शक अल्ला नहीं है सारे विलायत आले ये तुम जितने मौजूद हो अद रात वे की करण आए हो जो तुम विलायत वाले ना होंगे मैं रिवायत दे शाह साहब की बेला पढ़िया कि जो मजलिस दरवाजा होंगे उत्थे आके अजादार हर आए अजादार दा इस्तकबाल सैयद साजदीन करदा है एक गल दी ते वंड हो गई जो तेरे मोमन होने शक नहीं रहा क्योंकि सज्जाद इस्तकबाल मोमन दा करदा है मुनाफक दा नहीं करदा मेहरबानी साईं मेहरबानी जजाक अल्लाह।
सजाद इस्तकबाल मोमन दा करदा निफाक आले दा नहीं करदा। तू ही मातमी है और मेरा मशवरा है झेड़ा झगड़ा नहीं। अगर रोड ते जलूस जा रहा है तो वाजब नमाज दा वक्त हो गया तो उथाई कोई बुजुर्ग सैयद तलाश कर जड़ा रोड ते तत्ती सड़क ते खलो के आखे हैया अला खैरिल अमल। ए आलमीन दा मीडिया तुसी मीडिया नाल वाबस्ता लोगो आलमीन दा मीडिया जितना अली दे शियां चेक करदा इतना किसे नू चेक नहीं करदा। ए तू दे से ना तत्ती सड़क ते सरदा ते आलमीन दा मीडिया तेन हर वेले चेक पे करदा है। जिहड़े चेक पे करदे अगर वह इंसान दा बच्चा है ते वह बोल के आखसी जिस करबला सरदा दिता हाई वह हिनांदा लगदा है साडा लगदा नहीं। खैर हुए भाई जिस कदूसी नहीं की थी इस वे इस करबला सरदा दिता ही वह इनांदा लगता वह साडा लगता नहीं। तेरे सीने ते शबीर दे इश्क दा मेरा तेरे मत्थे ते सरदे दा निशान जरूरी नहीं कि मैं नजर आवे जरूरी नहीं कि मत्थे ते सरदे दा निशान मैन भी खाण वास्ते बनावे मैं ना नजर आवे अली नू आवे मैं ना आवे खैर है जी मैं इस पास से भी नहीं जाना चाहता तवज्जो बहाल जन मैं ना विखा हैदर नू विखा अली चेक करे जिवें अली नमाजा चेक कर रही हैं। अच्छा तुहानु सारियां नू पता है ना सारियां नू यकीन है ना बे कुछ कुरान दी रूह नाल बे कुछ नमाजा ऐसियां हैं जिन्ना दे पढ़न वाले उस बंदे दी हिम्मत है बे जिहड़ा सवा ग्यारह बजे मेरे सामने सुत्ता पे कमाल है भाई अल्लाह की तह खोली। कुछ नमाजा ऐसियां हैं जिन्ना नमाजा दे पढ़न वाले उन्हां दे समेत जहन्नम चला मुंह दे बाहर सट सी। एदा मतलब है कोई तो ऐसी है ना कि जिन्होंने अल्लाह मुंह दे बाहर जहन्नम दे विर सट सी। मिंबर तो गाल कढ़न दा नाम विलायत अली नहीं विलायत अज़ादारा नू रल के बहाण दा नाम है हथी पवाण दा नाम नहीं। मैं मिन्नत करन आया हाथ बन के तेरे अगे ए तरला पै करदा कोशिश कर वो पढ़ जेड़ी अल्लाह कबूल कर लवे। गौर नहीं फरमाया मेरा ख्याल है मेरे बयान से तो वो पढ़ जड़ी रब कबूल कर लवे सरदा कबूल तेरा होंदा है। एडी सोहनी मजलस एडी सोहनी रूहानियत वाले लोग मैं दे विच इक दुआ करदा मेरा अल्लाह शबीर दा जाकर हाँ चौदह दा जवार हाँ झोली चा के दुआ पे करदा तमाम नमाजियां नू मातमी बना और अगली आमीन भी तुसें आखनी है थोड़ी डात किसी दूजे नहीं आखनी। मेरा अल्लाह जिमें ना इतने शौक न आमीन आखी अगले जुमले ते भी आखण मेरा अल्लाह तमाम मातमिया नू नमाजी बना। इनकी वजह तू ओ इल्जाम तराशी छोड़ दे गीबत शुमार होता है बे फलाना बंदा मातम करता है नमाज नहीं पढ़ता जवाब दे विच हमला होता है वह आखदे ने फलाना बंदा नमाज पढ़ता है मातम नहीं करता तो बेहतर नहीं तू दो इबादत कट्ठिया कर तू एक दूरे ते इल्जाम तराशी ना कर। मैं हालात हाजरा ते करंट इशू ते गुफ्तगू पे कर बेहतर है दो इबादत नाल नाल कर मातम भी कर सरदा भी कर। बोले चो बंदा जड़ा आद है बे मैं एक इबादत नू लेके जासा ते हुसैन आखसी बे तू कामल अज़ादार है ना दे दाद मैनू कोई मसला नहीं बे एक इबादत लेके जासा तो शबीर आखसी बे तू कामल अज़ादार है आख जुमला हुसैन नमाज तू जुदा नहीं नमाज हुसैन तू जुदा नहीं। तुस एक नज़र मदीने वेखो वो नज़र फेर के टिब्बा करबला ते वेखो तुहानु मजलस की हकीकत समझ आ जा सी। मदीने दे विच नमाज दसती रही हुसैन क्या है करबला हुसैन दसदा रहा नमाज क्या है। जिंदा हाथ नहीं उठिया बंदा घरू आया नहीं मेरा क्या उथे नमाज दसती रही हुसैन क्या है
एदी वजह तू ए अच्छा कुछ सदे अल्लाह कबूल कर दिया। मैं एक रिवायत तेरे पढ़िया शिमर दे कि बिरा आई तो नमाज ना ही पढ़ दा। एक किताब लखनऊ तो छपी आई अड़ते मुश्किल नहीं हो गया इलम हासिल करना, अड़ते इलम थोड़े मोबाइल मौजूद अगर उसका अच्छा इस्तेमाल हो। कातला ने हुसैन का मजहब गूगल से मौजूद है PDF से जो नौजवान यूज कर दे वेख लवे। नकन साहब की लिखी लखनऊ तो लिखी गई है वो लिखा हुआ है कि शबीर के जेडे कातल हैं उन्हों का मजहब केड़ा है। और फिर शाह साहब किबला उन्हें लिख दिता है कोई बंदा किदाई जमात करेंदा, कोई किदाई जमात करेंदा, कोई बंदा हाफज आ, कोई बंदा काबे का हाजी आ जरा करबला मुखालिफ फौज। अच्छा मैं थोड़ी परेशानी मुकाव सुल्तान बाहू तो नेड़े लगता ने लखनऊ तो दूर है। सुल्तान बाहू आके आई 18,000 जो आलम हाई वत अगे हुसैन दे मरदा हू। मेरा ख्याल है मजहब तो थोन पता लग गया वे कातला ने हुसैन का मजहब केड़ा है। वो शिमर का बिरा नमाज नहीं पढ़ता तो शिमर उसने आखिया मैं जो आप जमात करे ना दे दो रस्ता जी जावना मैनू आप जमात करना तो तू मेरे पिछु नमाज नहीं पढ़ता। उस क्या गल सुन केड़ी उस केड़ी तो लानत लिखे चे थोड़ी केड़ी ते वत बाली कई उसके लानत लिखे चे लानत लिखे चे जिथे जगह मिले हूँ बह जाए मेहरबानी लानत लिखे थे थोड़ी कही तबाली की। उस की वजह है उस गल सुन मुस्तफा दा फरमान है जो साड़ी विला ते मेरी आल ते दरूद तू बगैर अल्लाह नमाज कबूल नहीं करदा लिहाजा असी दोवें काम करने नहीं जो लानत लिखे चे व थोड़ी लवीए बाली ते ना लवीए। गौर नहीं फरमाया मेरी बात ते मेरा ख्याल मेहरबानी मेहरबानी मेहरबान तवज्जो बहाल है। अच्छा अपनी नमाज नू अगर तू मेराज तक लैके जाना चाहना है अपनी नमाज नू अगर मेराज तक लैके जाना चाहना है इजाजत है मैं जनाब नाम ही होवे तो जनाब इसे नौकर हाँ जनाब बात भी नौकर हाँ जदार थे मत वेदा प्याम जगह केड़ी पसंद कर सन। अच्छा जी तवज्जो बहाल नमाज नू अगर तू मेराज तक लैके जाना चाहना है बे अपनी नमाज नू मेराज तक लै जाना चाहना है। मदारस दीनिया दा पढ़िया होया इंसान आ मिंबर ते खलोता 14 दा जवार आ 14 नू हाजर नाजर रख के गिलाफे मिंबर दे विच हाथ पा के प्यादा मेरा मिजाज ही नहीं मिंबर तू गाल कढ़न दा ते बंदे फोड़न दा। मैं सारिया नू मजलस सुना रहा ते तुसी सारे विलायत आले उत्थे साडी तईद करिया है मैंने गिलाफे मिंबर दी कसम है नमाज वो बड़ी चंगी हुंदी है जिंदे अगे दरूद होवे पिछे अली दी विलायत होवे। हुण जिहड़े बंदे हाथ नहीं चाया मैनूं उहदे ते अरमान लगे बे उस क्यों नहीं ताईद फरमाया। नमाज़ चंगी है साईं मेहरबानी मेहरबानी जिहदे अगे दरूद होवे पिछे अली दी विलायत होवे। वा तुसी दस्सो बे उस नमाज दी कबूलियत दे विच कोई शक रह जांदा कि जिहदे विच इसमें अली होवे जेड़ा बंदा एक बारी चावे ते 30 सिपारियां दा सवाब लभदा। गौर नहीं फरमाया मेरा ख्याल जी। अच्छा यार अली बादशाह दा अच्छा चलो अगले पासे आवा अगला जुमला कुछ सजदा अल्लाह कबूल कर दे कुछ सजदा अल्लाह बर्दाश्त कर दे जिसे थक पवो इशारा कर मैं तो चौखा थोड़े तो थकिया थोड़े इश्क वास्ते पढ़ा खला वरना मैं मुसाहिब भी पढ़ा छड़ा तो बानी बिल्कुल नाराज उड़ना तो ना उन्होंने बनता। कुछ सरदे अल्लाह कबूल कर दे कुछ सरदे अल्लाह बर्दाश्त कर दे। मैं इस मौजू ते अशरा नहीं अशरे च पढ़ा नतीजा इो है जरा चाह के तेरी झोली च रखता पिया। कुछ सरदे अल्लाह कबूल कर दे कुछ सरदे अल्लाह बर्दाश्त कर दे। शैतान जरा 6,000 नूरी साल चप्पे चप्पे ते सजदा कीता हाई ओ अल्लाह बर्दाश्त कीता है जरा दा मुहर्रम दी फजर ने हो रहा के शबीर दे खेमे दे सामने कीता है अल्लाह कबूल कीता है।
जेड़ा खैमा है हुसैन दे सामने हो रहा है और रब ने कबूल की। पहले सरदे ते होर दे गए क्योंकि एदे नाई ओदे आई ते जेड़ा सरदा कीता हुसैन दे रले। अच्छा यार मिजाजे हुसैन समझना बहुत जरूरी है। आखि चुनिंदर दूर जिथे मैं बंदे झटका लगता वेख्या मैं साहब शुरू कर देसा। मिजाजे हुसैन समझना बहुत जरूरी है। मिजाजे हुसैन हजरत सरकारे मोहसिन नकवी शहीद फरमाया मेहमान बन के आया तो फिर क्या होया जन्नत खरीद ली। अच्छा हुर कितना जानता था मिजाजे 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 हुसैन को। तुसा मुतद्दद मजलसा मेरिया जीटी रोड दिया सुनिया ते मैं पढ़िया पता नहीं एक केड़े रंग नालों जुमला सुन सन जिमें जीटी रोड वाले सुन देन उन सुन देन या उस तो आला सुन देन या उस तो पीछे रह के सुन देन चेक कर दे आ शब्बीर दा मिजाज समझ चा जावे तो हुसैन इन कर दे जिंदगी दे आखरी दिन यजीद दे लश्कर दे सब तो वड्डे जरनैल नू बुला के अपने दरवाजे ते झुका के ओदे विंगरे बालां च हाथ फेर के आ दे की याद रख से किसे करीम नाल वास्ता प्याई जा तू ही अलैहि सलाम है। कहता हाथ उठ सकता हा तो उस जान बोझ के नहीं चाहिया जुल्म कीता है। या तू भी अलैहि सलाम और तेरे आउण च देर है मेरे शबीर दे कर्म करण च देर ही नहीं। चलो इथा ही रुकते हैं तो इथा ही कारवा रोकने ये हुसैन का कदम ये हुसैन का कदम दुआ कदमों के दरम्यान जड़ी खाली जगह आई। मैं इस तो सोनी खाली जगह पुर आती नहीं वेखी उस खाली जगह ते आके होर सिर रखे ते सिर रख के पैदा है मैं गुनागार वड्डा मैं गुनागार वड्डा मैं गुनागार वड्डा। मैं चाहना इस जुमले ते तेरी आवाज दी बाज गश्त बने यानी इन दीवारां नाल टकरा के तवत पिंडाले च वापस आवे तू एडा सोहना बोले आ दिन मैं गुनागार वड्डा शबीर विंगरे वालां च उंगलियां फेर के लाड करके आदे तेरी तक देर नाल पई है तू गुनागार वड्डा ते मैं करीम वड्डा तू गुनागार होसे मेरे तो वड्डा करीम जहान च कोई नहीं। मेरे तो वड्डा करीम जहान च साई मेहरबानी कोई नहीं। और क्या मौला माफी मिल सकती जुमले च बेनियाजी वेखना यह आली बात। और क्या मौला माफी मिल सकती है शबीर दे जुमले च बेनियाजी वेखना शबीर आख्या जा तो दुनिया च भी हो रहे होर दे ना दे मानी आंदे आजाद। एक बंदा बोले ओदी मेहरबानी जिथों भी बोले आजाद फरमाया तो दुनिया च भी हो रहे और तू इत्थे भी आजाद तू उत्थे भी आजाद। और कह नहीं मौला मैं पूछिया माफी मिल सकती शबीर क्या तेन प्यादा तू इत्थे भी हो रहे तू उत्थे भी हो रहे तू इत्थे भी हो रहे तू उत्थे भी हो रहे। उहदा कहा मौला मजीद कोई दलील ते तसली दियो शबीर अपनी बाई नप के एदियां बाई अल वधाइयां ते एदियां बाई नप के नू उठा के एदियां बाई अपने गल अपनियां बाई एदे गल होर नू सीने नाल लाया। मैं पूरी तकरीर वार देवां उस्ताद अख्तर चनेटी दे हिक मिसरे तू गुज़रिया होर को गले लगा लिया किसे तमाद से शबीर है के दावरे यौमुल हिसाब है। अदब वाले नू दावत है दूजे बंदे नहीं दे रहे शबीर है के दावर है यौमुल हिसाब है। हुसैन फरमाया जा दुनिया च भी हो रहे आखिरत तेरे भी हो रहे। मैं करीब आ गया उस जुमले देश तो शबीर द करम है मैं पैगाम देवा अपने हिस्से का इन्हों का मिजाज क्योंकि लिसानुल्ला क्योंकि यदुल्लन क्योंकि वजहुल्लन इन्ह के मिजाज तो पता लगता है। यानी मैं रिवायत पढ़िया कि चौथे बादशाह गली चू जा रहे हैं तो एक बंदे लाइन
मरदूद बद इखलाकी की, बद इखलाकी की। तो मौला सजाद अपना रस्ता लिया। थोड़ी देर के बाद सजाद बादशाह दरवाजे ते आ गए। मिजाज दसता पिया, मिजाज सजाद आके नकल बाब की, उसनों नौकर दसिया भी सजाद अपने गुलामा दे नाल आया खलोते। उस आख्या कला ही शैतान चुप कर गया, हूँ लड़न वास्ते गुलाम नाल लैके शिया नाल लैके आया। उस तलवार अल हाथ गतिया तो सजाद दरवाजे के बहर आख्या, तलवार ना चाह, तलवार की जरूरत नहीं, एवें बार आ मैं तेरे नाल गल करनी। वो बहर आया तो सजाद के चेहरे अल, मैं इन्हों का हुसने इखलाक पै पढ़दा, हुसने इखलाक जिहड़ा साढ़े वास्ते नमूना है। सजाद फरमाया, तू बद इखलाकी कीती आई, अगर मैं उत्थे भी इरादा करा हाँ तो जमीन ते निगल वंजे हाँ, मैं लड़न वास्ते नहीं आया, मैं दरवाजे ते आके तेन माफ करन आया, क्योंकि मेरा प्यो भी गुनागारा नू अलैहि सलाम करदा है। ये थोड़े आइमा दा तर्ज जिंदगी है, हुसने इखलाक। तवज्जो बहाल है जना। तो इन्हों का मिजाज तू पता लगता है कि इन्हों का रब कैसे। तुसी एक जुमले दे विच अदब वेख्या, एक जुमले दे विच अदब वेख्या। मैं आका वहीद खुरसानी की जबानी सुनिया, मेरी जबानी नहीं, उन्होंने जुमला उन्होंने नाँ लैके पढ़ता पिया। साढ़े मजहबे हक्का का सतून पिलर आखिया जाए तो भी कुम नहीं कम नहीं, कुम मुकदसर आते 97 साल की उन्होंने जिंदगी है। वहीद खुरसानी साहब प्या ध्यान के अली और औलादे अली जितना बुलंद करके पढ़िए, इन्हों का अल्लाह उतना बुलंद हो वैंदा है। इन्हों का खालक उतना बुलंद हो वैंदा। तो इन्हों के मिजाज तो पता लगता है कि किस दिन नुमाइंदे। इस तो सोहनी तशरी नई हूँ जुमला भेजना। ए खैमा हुसैन फजर के बाद जिले फो फुट दी है, ये रोशनी होंगी है, चिड़िया दे बोलन की आवाज़ आँदी, उस दे विच शबीर है इसन गले लाई खलोते। करबला का नखलस्तान और करबला के नखलस्तान से हबीब अग्गा वधिया। कभी वत हाजिर होए तुस याद कराया तो मैं हबीब पढ़ सा। हबीब अगे वध्या, अगे वध के पैदा मौला तेरा अंबर होवे तो मैं 9 लख नाल गल करनी। कर ले सुते पे अन मरदूद, हबीब टिब्बे ते आके आवाज दी, गया 9 लख अपने अपने खेमे चो भज भर के बाहर निकलो, तुहन मंजर विखावा। अगे अगे पिछरे साध आई, पिछे पिछे 9 लख खेमिया के परदे च आके वेदी पई आई। उन्हें आख्या किवें आया, उस आख्या ओ वेखो ओ वेखो वेखो। उन्हें आख्या हा हा हो रे ते बन के हुसैन न रल गया, तो हूने असी मार नहीं देना। उस आख्या ये नहीं विखाणा चाहता, और लांतियां मैं ये दसना चाहना, गौर नल वेखो अल्लाह भी ऐसे माफ करता है जैसे हुसैन माफ करता है। अल्लाह भी ऐसे माफ करता है जिमें हुसैन माफ करता। और इन जी मेरा दोस्त शबीर का दरवाजा खुला है। ये बारगाह नहीं, ये खैमा हुसैन है। और अकबर दा बाबा अपने हर खैमे च बह के दरवाजे अलो वेंद है ते इंतजार कर दे, क्या कोई गुनागार आ जावे मैं होर बना के भेजा। और मैं तिल तमास करदा, मैं तिल तमास करदा, मैं जेड़े इलाके चशरा मुहर्रम पढ़ता प्यावा, मैं यकम नू ही अपने दोस्तों शयाने हैदरे करार अगर गुजारिश करदा। मैं बंदे फुटबाल ते वालीबाल ते क्रिकेट ते दोस्तों नाल कट्ठे होके चले जाते, तो जेड़ा थोड़ा नज़र आवे बे दोस्त इस सफ तो दूर है, उस दोस्त नू यकम मुहर्रम नू लै आंदा करो, लै आंदा करो। उदा दिहाड़े हुसैन कन्ना चू गुजारे, मैंने वेखो यार, दा दिहाड़े हुसैन कन्ना चू गुजारे और दिल तक पहुंचावे। अगर दा दिहाड़े उस हुसैन हुसैन सुन लिया तो वत हुसैन हक ते सच्चे रूह च वड़ वेंदे ते निकलदा नस्लां चू भी नहीं। अपने दोस्तों सफे अजा ते ले आंदा करो,
उन्हें दावत दी करो और असी दिल त्रोड़न वाले नहीं, असी हुसैन दे सदके दिल जोड़न की महारत रखते। असी लश्कर हुसैन तैयार कर रहे, साड़ी तबलीग लश्कर हुसैन है। इंशाल्लाह थोड़ा और मेरा शुमार कायम दी सिपाही चो, इंशाल्लाह बाद ज़हूर सन सरदार दे कदमा शहादत नसीब दे। सारा अकबर दे बाबे नू लाशा चवा के बहु मारिया ने, चार बैन करा राजी हो गए उस दे, सारा लाशा चवा चवा बहु मारिया। आज जड़ा दे लग गया जाकर दी कोई नहीं लोड़, अर्द दे ते सूरज जाकर आई। तुसी इन वेख के रो सकते हो जिमें जिमें ये ढलदा वैसी नाल नाल आलिया दे बख्त ढलदे। दहाड़ दा मुहर्रम कतले हुसैन दी याद मनाई बैठे हो, मजरबा की तफसील ते चार वैन करना इतनी हुण हिम्मत बच गई। पैगाम मैं हिस्से दा दे लिया, जिथे जगह मिले बांधे जाओ मैं चार वैन करा। कितनी फौज आई करबला? 9 लख। एक बंदे दे कितने हाथ होंगे? 9 लख बंदा होवे ते कितने हाथ बन सन? 18 लख। तेरा पंजवा इमाम आदे 18 लख हाथ चो एक हाथ भी ऐसा नहीं जा मेरे दादे नु मारिया ना हो। बहु जिगरे दा मालिक यो बंदा जंदी हाय दी सदा नहीं भला। इस वेले अपने ने भी कोई नहीं रोंदा, जड़े एडी गर्मी चा गए हो तुहानू घर आराम नहीं ना आया, शबीर बगैर ता लग्या है जी। लख वरी मेरा बुजुर्ग 18 लख। अच्छा कोई कोई रिवायत ऐसी होंगी, मेरे मातमी भिरावा सदात मौजूद है जड़ी साढ़े अपने जिगर ते बड़ी असर कर दी। मैं एक रिवायत पढ़ी आई जड़ी शबीर दी मकतले च लिखी खली, और भी मतन नहीं ओदा तर्जमा सुने ना। हुसैन प्यादा ही मोमनाओ मेरी मकतल वेखो ते गल पढ़ो ते वत अगा दस्या है केड़ी। शबीर आदा है मैंने शिमर दे खंजर मारे है, मैंने हुरमले दे तीर मारे है, मैंने सनान दे नेजे मारे है, मैंने जालमा दे हत्था मारे है। शबीर आदा मुका मैनू एक होर शह गई है, ये इबारत पढ़ के शेख मादी जरिए तवसल किया। 40 दिहाड़े ज्यारत अशूरा पढ़ी और फिर शबीर जख्मी हालत मिले। उस मौला अगली गल कोई नू लिखी हुई बे तेन केड़ी शह मुका गई? फरमाया मादी तू आलम है मोमना नू दसी मैनू धी मसूमा दे वैन खा गया। बड़े जिगरे दा मालक यो बंदा जिंदे कोल हाथ ते ओदा हाथ नहीं आया जी। जवानियां रज माणो मैं लख वारी हर दिन का जरा गुजारी बैठे हो वड्डा अमल आई जरा तुझा गुजार लिया है। मैं दिन नू पढ़ा ते थोन दसा हा हर दिन का अमल ने बाबी अंता वामी या अबा अब्दिल्ला। तर्जमा च करा मासूमा दा तस्सा बाबा मेरे माँ प्यो तेरे तू कुर्बान हो जा। अल्लाह अकबर मैंने धी दे वैन खा गए। अच्छा बंदियां दियां दुश्मनियां होंदियां ना, मेरा मकतल दा पढ़न दा अपना अंदाज है, जो कुछ तेरे ज़हन च महफूज होंदा है मैं कोशिश करदा ओ ना पढ़ा, अरबी दे विचों पढ़ के वत उन्हों अपनी जबान ज़ाकरी च ढाल के तेरे हवाले करा। एक रिवायत पढ़दा चा, किसी का कोई मरी जावे ए रोड दे उत्ते, मारन वाले जेडे दलेर होवन ते मरीवन वाले जेडे बोस दिल होवन। तुसी पढ़े दे बंदे हो, पंजाती लोग हो, नमाजी अज़ादार, तुसां कदी सुनिया है भी वह जनाजा चाण जावे ते वातों किसे मारिया हो? हाँ मैं पिछले अज़ादार हूँ, सुनिया ने कदी इंज नहीं ना होया। अच्छा मैं तेन सुने ना, कायनात दा वाहिद गरीब हुसैन ने जड़ा अकबर चावन गया ते मुसलमाना मारिया। हाय कर दे ओ यार, जड़ा कासम चुनदा वदा हाई ते मुसलमाना मारिया, जड़ा असगर दफनावन गया ते मुसलमाना मारिया। तू हाय ना कीती ते बारू आके कह नहीं करनी, एक दीवारी इतना मारिया जो ओदे मुंह ते मुंह रख के 9 वारी आखिया गाजी तेरे इश्क जब मेरा चेहरा जख्मी है। अब्बास तेन वादा ही मैंने छोड़ के ना मन तू लगा गया, मेरिया भेणा कलियां होगा।
अल्लामान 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 कुरला के रोमन अले अजादार। मैं बाई बार दा जवार हाँ करबल दे तस्से वाली दा, रब थुन भी बार बार ले जावे। मेरी पन्नवी जवारी आई इमरान शाह दी, मैं नमाजे शब पढ़ के बादशाह दी जरी चू निकलदा पे आई। जरी दे दरवाजे ते कालम दीन मेरा हाथ न पिया, थोड़े इलाके दिन भावलपुर दे, उन्हें मेरा हाथ नाप किया, क्या यार मैं हौजा इलमिया च मुदर्रस हाँ, तू मसाहिब खान जा करें चंगी जात मुलाकात हुई। मेरा तारुफ तो मसाहिब ही है ना पाकिस्तान, ये शबीर की गुरबत लिखी हुई हुसैन की जरी ते मुसाहिब लिखे जड़े जाहिर ने जानते यार। सामने एक रिवायत है, मेरे दिल ले चाई जड़ा सहल होया वो हवाले कर सा, तू टक्कर पे तेरे हवाले पे कर दा, पांच मिनट हुसैन की गुरबत पढ़े, ये रिवायत जरूर पढ़ी। मैं किबला फरमाओ, उन्हें अमामा ला के हाथ से रख लिया, असी 15-16 जवार कट्ठे हो गए। उन्हें पहला जुमला किया तो जरी सामने आए साढ़े मुँह दे मातमान, उस गुलाम बासे लिखिया होया जो एडा गरीब है हुसैन के यारा मुहर्रम नो हे कबीना शबीर दी लाश नो पत्थर पिया मारदा। कोई है जड़ा हकीकी मसैब सुन के मातम करदा? जी बाबा जी चिट्टी दाड़ी अल्लाह बदर लख लख वारी आखा बावी अंता वा उम्मी या अबा हमदिल्ला लख वारी आखा पत्थर पिया मारदा। मैंने तुसी दसो सारे आजादार हुसैन कदन कुट है कदन भाई नाजम मेंबर कदम दा मुहर्रम एक कदों पे मारदा है बत हर बंदे दी हाय क्यों नहीं निकले। ए नाल वस्ती है गाजरिया उतो बंदा उठनी बजा के आया, उस उठनी तू धराक मार के दा हाथ न पिया दा के लांतिया कुछ हया कर। मैं गाजरिया बस्ती दे रहण आला, मैं टिब्बे ते चढ़ के कल सारा दे वेदा रहा, जिन्हों तू पे मारदा इन हर जनाजे ते मारिया ने, जिन्हों हर जनाजे ते मारिया ने, तेरे मारन दी केड़ी लोड़ आई कुत्ता दा, मेरा हाथ छोड़ मैं अली तो बदला लेना हा। जिस मातम करना है ढली है जरा तेरे मेरे अलवे की हो सके, अली तो बदला लेना या ते कल मारे आ, आज क्यों पे मारना है कुत्ता हंस के याद है कल फजर तो लेके डीगर ताई, मैं झोली पत्थरां दी भर के दे पिछो भजदा ते रहा, पर मारन वाले दा राशित ना हाई मेरा हाथ ना ही पहुंचया। मेरा दिल ले आज मारा जिन्ना बचाना हा, ओ बाजू कटवा के ओ फुरात सम गए, आदे कल हर कोई आदा ही मारो हिको भैन आदिया ही ना मारो। एडी सोनी मजलस, एडी सोनी हंड दी खैरात, एडा सोना करम जेड़ा तेरे ते आले मोहम्मद चकीत है। अल्लाह हु अकबर। मैं चाहना एक नुमले ते तू जाकर बन मेरे नाल, मैं पढ़ देना तुसी जाकर बनो, मैं कोई कल्ला जाकर हाँ जेड़ा या हुसैन आखे वो जाकर होंगे, तुसी सारे जाकर हो। एक वैन ए नबालन भी याद हो सी जिन याद हो मेरे नाल पढ़ावे ताकि मकतल दा हिस्सा अद्धे तो ढेर पड़ी वैसी उस वैन च डी ढल गया जी आखिर दामी दा खबर वत क्या होया थले खंजर शादी नमाज पढ़ी गई इतन तई तू हाय कीती अगले जुमले ते मेरा मुतालबा है बजिंदे कोल आवाज है हाय करे जिंदे कोल हाथ है वह इत्थे चमारे गिरिया मुकम्मल हो जावे। मैं इशारा करदा जिस चादर दा अब्बास हजामन पढ़ाओ पढ़ाओ हत्था नाल नहीं ओ नेज़ियां नाल हर लाश को चावण पियू गया हा। पढ़ाओ पढ़ाओ मेरे नाल ना शर्म करो एक लाश नो चावण दी गई थोड़े मज में एडी सोनी इबादत शुरू चकी थी। तो मैं जुमला पूरा च करदा मुल्तान मजलस आई 4 साल पहले मैं पढ़दा खलाई पिछू आई लियाकत समंदू आना उस मेरे कमीज हाथ पाता मैं मुड़ के डिठा उस अगर गुलाम बस की पढ़े मैं कह जिमें बुजुर्ग पढ़ते हैं कि हर लाश को चावण पियो गया हा एक लाश को चावण दी गई समंदू आने मुँह ते पेट के जुमला किया मैं मिम्बर से दोहराया शिया गलियां च गल लग के रोंदे रहे तो मैं लगा गया उस अग्या इंज नहीं एक बारी इन पर हर लाश छुड़ावन पियो गया हा।
बाबे को छुड़ावन दी गई जदा वालाई आई हासो कान जख्मी ओ तो शाम गरीबा जेड़ी याद आई चाचा या बाग कुंडे बांध रहे ते मेरे दौर लह गए आदि आई वे अलमा आला चाचा अल्लामा दी नमाजी जी मातमी शहन शाह दे हाथ न बनो हाथ तेरे बड़े कीमती नल्ला शबीर दे मातम कन बनाए तकबीर तोले राम कन बनाए मेरे गुन बन अमर कर मैं पढ़दा रवा कितनिया जरबा लगिया हुसैन नू मैं जरबा दी तफसील ही पढ़ देना तेरा तरतीब दा पता नहीं थोन नहीं पता मैं पढ़दा बारवा आदा है मेरा सलाम उस दा देते शहनशाह केड़े दा देते मौला तारफ जड़ा कराया है तो मुसल्ले तेरो से आदेन जिन बेतरतीब जिबा कीता पांच जरबा इथे लुगते अरब दे विच जरब चलान नू नहीं आद जरब मारन नू आद पांच जरबा इथे त्रै जरबा इथे त्रै जरबा इथे बचदिया दो जरबा ए सामने ए नहीं शबीर दिया तेरा जरबा तेन जाकर दस दिन ते तू हाय कर दें तेन तरतीब नहीं पता तो मैं तरतीब पढ़दा खला पंज इत्थे अगले जुमले ते शुरफा दियां भजन होर चीखा निकल सन हर जरब नाल एक एक ताना पहली जरब ते पहला ताना हबीब किदे गई दूजी जरब ते दूजा ताना बुरैर किदे गई त्रीजी जरब ते त्रीजा ताना जुआर किदे गई हुण तक मिन्नत ने कीती हुण प्या करदा जिहड़े मेरे सिंघे हो जवान जिहड़े बैठे हो मेरे सन दे इस जुमले ते चंद तुसी हाय करिया है चौथी जरब जुर्रत नाल मार के आदा है पुत्र जवान अकबर किन गई है वाह भाई वाह वाह भाई वाह त्रै मिनट ते खैरात अली मजलस मातम दी सदा बुलंद करावा पंज जरबा इत्थे मैं नहीं पढ़दा तेरे च बर्दाश्त ही नहीं बचदियां त्रै जरबा इत्थे अच्छा इत्थे इक जुमला पढ़दा मैं नमाज शब्द दे वक्त तो नोहा सुनदा और दुरैना और मुसल्ले ते रोना तिन भी दस देना मेवा खामर होंद मेवा खामर होंदा ए जदों तू सरदा शुक्र देने आमीन सरदा शुक्र दे टाइम खबर उकसार तेरा खा के शिफा ते लगता है ए शबीर दी सुन्नत है ए शबीर कुट है ता तू सरदा शुक्र इन दे खबर उकसार लगे ना खाक ते शबीर दे लब हले कातल मारी है सतवीं जरब शबीर दे लब हलन ते कातल नो प्या दे कई जल्दी आ हौले खंजर चला आदे क्यों हुसैन शबीर आदे डर ना मेरा कोई नहीं रह गया मेरा कोई नहीं रह गया जड़ा बंदा झोली दे वेर धी लैके बैठा है या धी खेड दे खिड़ा चुके है जिन्हों धी वाले रिश्ते दी कैफियत दा पता है उस सजादार दी हाय ना आई तो फिर मेरे आमण दा फायदा ही कोई नहीं ये गल चार कदमा ते शबीर दी साढ़े त्रों साल दी चाचा धी सुनिए फिजा तो हाथ छुड़ा के भज पइए हुसैन दी धी नादे अली पढ़ के दोवें हथ खंजर दे विच पाए न हुण माफी देवी मैं पर्दा नहीं पा सकदा खंजर वड्डा हा हाथ छोटे नहीं आया तेरा मातम अजे ताई हराम लादे खंजर छुड़ावन दी खातर एक बारी खंजर अगा भी कीता एक बारी खंजर पिछा भी कीता थोड़ा मातम आया हथा चो तकहीर रोड़ के शबीर दे चेहरे ते आईए अकबर दी बरछी ते चुप रहा कासम दे टुकड़िया ते चुप रहा जेड़े वेले धी ते जख्मी हाथ वे के साथ छाड़ दे खंजर बाबा गरीब राजी आई ओए लगी जा मेरी धीम हाथ न बनो भाई हुक्म दियो मैं पढ़दा रहा मेरा समझ में ते सवाल है मैंने बोल के दस बार धी पीछे हट गई है पीछे हट गई नहीं आ खोल ते मेरे अलवेख प्यो दे गलते मुल्तान डीडी खान फाजलपुर मुक गई यार दे दिन ने मेरे हिस्से दी मतलब इस इशारे ते जे तू हाय करें ता पट्टी ते हिको गल ते गल रखिया
ते कातल नो प्या दिए चला खंजर, मैं प्यो दे नाल पुस दिया तू किमें कर से बर्दाश्त। शबीर जख्मी हाथ चा के इर धी दे उत्तू बला के आदे मसूमा जिन्ना असगर दा हया नहीं कीता। जिन्ना असगर दा हया नहीं कीता ना तेरा हया कित्थू करना है। हुण दे नातन मातम दी दावत शबीर जड़ी गल कीती है जंजीर आले मातमी नू तड़पा जासी। हुसैन रो रो के आदा तू जो मेरे नाल कुसदी है अल्लाह दे नां ते इतना दा बाजारां दे रश मेरे सज्जाद नू हौसले कौन दे सी। ओनू कौन आखसी टुर वे ज़ैनुल आबिदीन मैं जो तेरे नाल हां। हुण मैं चाहना जिस बंदे कोल हथ है उस बंदे नू मातम दी दावत देना। हुसैन दा मातमिया चौदह दा जवारा एक गल कपड़ा पाई खलोता तेरे अगे हाथ बदा पिया राजनपुर जिन समझ आ जावे वो मातम करे दूजे ते गिले ही कोई नहीं। पूरी कहना तेरे दो प्यो धी एडे गरीब गुजरे जिन्ना हिको वक्त तेरे हिको बंदे दी वखरी वखरी मिन्नत कीती है। सतवी जरब ताई धी आदि रही है मेरे प्यो नू ना मार। सतवी जरब तो बाद प्यो आदा रहा है मेरी धी नू ना मार। आदा रहा है ना मार मेरी अल्लाह रासन बचड़ी है। आदर है ना मार मेरी मासूमा बचड़ी है। आदर है ना मार मेरी असगर दे कतल दी मुकी हा। कर दे मैं सदाए मातम बुलंद जैक बैंड करा। जरबा चल दिया रही अगर इशारा तू ना समझिया तो कह समझना है खंजर मार के खैमे अल बुलंद कर दाए। मैं त्रै जरबा छोड़ दितिया पंजे छोड़ दितिया त्रै छोड़ दितिया अगर बारहवीं जरब थोड़ी जी इको मिनट चाहती सुन अल वीर तो थोड़ा माइक खुला मेहरबानी ओपन माहौल इस वास्ते मदद करे है। जो बारहवीं जरब इत अली मैं ना पढ़ा बारहवा ताना ना पढ़ा तेरा दिल रह वैसे पर जड़ी शाम चुआई ओठ के अक्सी तू जानदा है मेरे भिरा दा कतल वत क्यों नो पढ़िया जंदी छत अलम ए सदा तू माफी मैन माफ कर देवे हुण मैं पर्दा नहीं पाना। बारहवीं जरब दे वक्त हरामी सिर शबीर दे ते हाथ रखिया जिन्हों समझ आवे ओ मातम करे वत इस मुठ बंद की थी जिन्हों वजह नहीं समझ आई इस शबीर दी गर्दन इंज मोड़ी है जंदा अजे हाथ सिर ते नहीं आया बंदा अमीर इस खंजर दी नोक शबीर दी शहरत ते रखी है। अगर ए तन न पड़ा ते तू मातम न कर सके ते तेरे आवन दा फायदा ही कोई नहीं। हराम दादा दे हुण दा किदे गई ओ भिरा जेड़ा सफीने ज लड़िया तेरा माता माया है असगर दी भैन भाल पाइए चाचे दी लात झड़िए ते रो रो के अदिए बैठा साइया चाओ चाओ मातम आला हाथ काले लिबास आले मातमी दूजे नु छुट्टी है भाई। जी बाबा जी बाबा जी बाबा लख लख वारी लख लख वारी लख लख वारी मैं दा मुहर्रम नु भी अक्सर वीरों ने वैण कोई नहीं करदा जेड़ा अज करूँ। अगर तुसा आख्या तो मैं वैण अगा करसा नहीं तो इतना ही छोड़ दे सा मेंबर। बारहवीं जरब दे वक्त शबीर कातल नु आखे एक लादा खंजर रोग मैनू एक लगदे दे नाल गल करन दे आदे केड़ा लगदा बच गई शबीर आदे तो खंजर ते रोग किस रोके आए। हुसैन आद कुठी गर्दन फेरिए अकल मार के आदे वे गाजी भिरा लाश उठिए आदे हुक्म कर। हुसैन रोंदा है ते रो रो के आदे मेरे वाल छुड़ा जावा छोड़ देवा मिंबर या पड़ा अगला वैन दसो भाई मातमिया पूरा पिंडाल दसे भाई छोड़ देवा मिंबर। हुसैन
दे ना ते हाथे मिंबर दे गिलाफ विच हाथे जे मैं झूठ बोला मैं थोड़ा मुजरम हुआ तू मातम ना करे तेरा अपना नसीब आदे मुसलसल हुसैन वैन करदा रिया हुसैन चुप ना कीती आदे मैं शबीर दा नजरिया बदलन वास्ते हुसैन दिया जुल्फाएं चो हाथ काढ़ के एदी धी दिया जुल्फाएं च रखिया उस वेले शबीर दी लाश उठी है हुसैन दे हाथ जोड़ गए ते रो रो के आदे मेरे सामने मारना हायो धी मेरी नू हो अगे मुश्कल ना लहे आई कुछ शर्म हा बाबी अंता वाउमी या अबा अब्दिल्ला कराग लवेन कराग लवेन तेरा जरबा दे नाल कुरान दो टुकड़े होया 80,000 फौजी शिमर दे नेड़े आया किताब दा नाम है मक्तले मयातैन पढ़दा पिया रिवायत हुण तई मैं आदरिया बंदे हाथ रोको हुण मैं प्यादा जिवें दिल अखी मातम करी सिमर टुरदा वधे रोवण वाले लोगां 80,000 फौजी नेड़े आ गया दे सिमर वर्दियां लावीए जंग मुक गई हुसैन मारिया गया हरामी आदे मुक्की नहीं जंग हुण शुरू होई है आ दिन क्या करना है कुत्ता दे ढोल मारो करबला दिया टिबिया ते ढोल वगने शुरू होए ओ सिमर ढोला के नचदा वधे नाच नार के याद है जाओ लोट लो चादर हायो याल यदि ओनु कर दियो सारे ओरियाने पाओ हाथ रसिया करा वैन अगला मातबिया करा चगला वैन किबला असीर जाड़वी साहब के दर्जात बुलंद होवन जुमला उन्ना दे आज सारे देर मैं इतना नहीं पढ़िया आज पढ़ूंगा ए हुण असीर जाड़वी साहब दे सिर ते मातम आखना नहीं पौंदा सिर ते मातम वो बंदे करदे ने जिन्हां नूं वालिया दा जख्मी सर याद हो जिन्हों याद है ओ कर सी मातम पहला जुमला ने ते इजाजत सारे मजमे दी ते मैं पढ़दा जाड़वी साहब आदियन शहीद मिलत ओ आदियन जिस खैमे दे अंदर अब्बास इजाजत मंगे बगैर नहीं आंदा उस खैमे दे अंदर अज सिमर घोड़े ते चढ़ के आया है जिंदे कोल हाथ हो करे मातम मेरा ते दिल कर पिया इन्हां बुजुर्गां नूं बुजुर्गां लवैण सुणावां मातम दा पुरसा वे मैं मातमी सदा बुलंद करावां आलिया खैमा तब्दील कीता कुत्ता नहीं रुकिया अगले खैमे लगाइए कुत्ता नहीं रुकिया करदे आ मातम जेड़े वेले खैमे मुक गए अली दी धी दोवें बाई सिर ते रखियां हकल मार के आ दिए वे गाजी फिरा लाश उठिए अदे हुक्म कर रोंदी है ते रो के अदिए वेख दा सही मसूमा को मरेंदा है मेरी चादर लुटेंदा है मसूमा को मरेंदा है मेरी चादर लुटेंदा है गाजी होनिया वे मैं लुट मातम नहीं आया चाओ बंदे हाथ जड़े हलके दे मातमियो हुण गवाही पे मंगना हुण गवाही पे मंगना मैं ढेर पढ़ लिया है रिंज ना होवे थोड़ी सफ दी वजह तू मैं 55 मिनट पढ़ी खलोता सलाम मैं करूंगा वैन की होई जेड़ा मैं आलिया दे खैमे दे विच पढ़िया है ते दे बाद मैं मातमी सदा बुलंद करूंगा चादर लुटा के चादर लुटा के ओ सईदा आलिया सिद्दी गाजी दे कोल आईए अब्बास आदे पाबंदियां लाइया नी किवें वधी निभदी है आलिया फिरा दी ला ते छणीए रो के आदिए वेख दा सही वीर वे बाल खुल गए नी भैणी दे बाल
दुआ।